दोस्तों स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। आज मैं जा रहा हूँ, सोच सकते हो आप कहाँ जा रहा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ, गेस करो आप लोग। दोस्तों नई दिल्ली रेलवे स्टेशन। तो एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं वहाँ पे कैसा है, क्या रश होता है, कितना होता है। कुछ लोगों को नहीं पता होता है, कुछ लोग बाहर के टूरिस्ट आते हैं। खैर वो सब बात अलग है। अभी हम लोग चलते हैं। मेरी दोस्तों मैं वैसे ही लेट हो चुका हूँ, 1:10 की मेरी ट्रेन है। जितना दिखा पाऊंगा मैं आपको वो सब चीज़ें दिखाऊंगा। वहाँ पे क्या क्या बेस्ट चीज़ें खा सकते हैं, वहाँ क्या क्या बेस्ट चीज़ें आप लोग ले सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ। दिस इज़ वेरी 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 इरिटेटिंग। सबके लिए मुश्किल होती होगी ये चीज़ देख के कि भाई एक तो वैसे ही लेट हो रहे हैं, ऊपर से दोस्तों दिल्ली में आप किसी भी रास्ते से जाओगे ट्रैफिक आपको मिलता है। भले ही आप जब तो सबसे बुरा तब लगता है जब एक तो लेट हो रहे हो, ऊपर से दिल्ली में इतना ट्रैफिक। भाई साहब दिल्ली के पुराने रेलवे स्टेशन जाता हूँ। फिलहाल पुरानी दिल्ली के रेलवे स्टेशन पे तो कुछ मुझे खाने को ऐसा मिलता नहीं है। नई दिल्ली में जब भी जाता हूँ तो मैं प्रेफर करता हूँ रेलवे स्टेशन का खाना मत लेना, क्योंकि वो बहुत अनहाइजीनिक होता है। मतलब वो लोग आप सोच नहीं सकते किस तरीके से बनाते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ मैकडी पे अपने बर्गर्स लिए, अपने पैक करा और मैं ट्रेन में बैठ गया। मैं इवन ट्रेन का भी खाना नहीं लेता हूँ। तो वहीं मैं आपको दिखाऊंगा कि मैकडी में नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे आपको मिल जाएगा। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन में आपको डोमिनोज भी मिल जाएगा। तो उसको प्रेफर अगर आप घर का खाना लाते हैं वो सबसे बेस्ट है। मैं जैसे मुझे नहीं अच्छा लगता कि मैं घर से खाना लेके जाऊं, क्योंकि मुझे कैरी करने में मुश्किल होती है। तो मैं मैकडी में जाके लेता हूँ, क्योंकि मैं वही प्रेफर करता हूँ। मुझे वो प्रॉपर हाइजीनिक लगता है। दोस्तों ऐसी फीलिंग आ रही है कि बस आने ही वाला रेलवे स्टेशन। और फीलिंग नहीं दोस्तों, सच में 10 मिनट के अंदर मैं होऊंगा रेलवे स्टेशन और करेंगे हम लोग एक साथ एक्सप्लोर। तो लेट्स स्टे टुगेदर। दोस्तों अगर रास्ते में किसी को सांप से खेलना हो तो वो सांप भी अपने साथ ले जा सकता है। फाइनली मेरी डेस्टिनेशन सामने। मैं रिसेंटली टाइम पे पहुंच गया हूँ। बस फटाफट एक्सप्लोर करते हैं दोस्तों। शायद ही मेरे पास टाइम हो कुछ एक्सप्लोर करने का। अंदर खैर देखते हैं। तो मैं देख रहा हूँ ये एंट्री किधर है, क्योंकि शायद इस बार कुछ चेंजेस मुझे लग रहे हैं यहाँ पे। फाइनली पहली बार दोस्तों यहाँ पे भीड़ नहीं है। और बस मैं फटाफट फोन करके अपनी ट्रेन में बैठूंगा एंड देन बैक टू माय। फाइनली दोस्तों रश भी बहुत कम है।
प्लेटफॉर्म नंबर 216 है ये, मुझे प्लेटफॉर्म नंबर 6 पे जाना है। सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन यहाँ होती है कि हम कौन से प्लेटफॉर्म पे जाएं, किधर से रास्ता है किधर से रास्ता नहीं है। तो सिर्फ यहाँ पे आने के लिए दो रास्ते हैं, एक है साउथ दिल्ली की तरफ से आने के लिए, एक है पुरानी दिल्ली की तरफ रास्ता। जो पुरानी दिल्ली से आते हैं वो यहाँ पे चेक इन कर सकते हैं पुरानी दिल्ली। May I have your attention, please? 1, 2, 3, 9, 10 minutes from platform number 6. कृपया ध्यान दीजिए, 12 अगस्त 382 गंभीर मुरादाबाद लखनऊ के रास्ते। भाई साहब बस ये चीज़ यहाँ मिल जाए एक्सीलेटर तो कसम से मज़ा ही आ जाए। और शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी ट्रेन, जी हाँ मेरी ट्रेन सामने खड़ी है, आप देख सकते हैं बस। और शायद ये चलने भी वाली है। दोस्तों सॉरी, माफ़ी चाहता हूँ, एक्सप्लोर यहाँ कुछ नहीं कर पाया हूँ, बहुत थोड़ा लेट हो सकता था। जो जो चीज़ें आपको और दिखा पाऊँगा मैं आपको दिखा दूँगा, बनी रही है मेरे साथ। फाइनली अपना कोच और मैं अंदर जा रहा हूँ।